हे गाइज, वेलकम टू हैंड ड्राइविंग वीडियो में आपका स्वागत है फिर से। चलो आज हम लोग कलर को पहचानते हैं बच्चों। चलो सबसे पहले ये देखो, येलो कलर का जेसीबी है। चलो जेसीबी को यहाँ से ले आते हैं यहाँ पे, और चलो देखते हैं ये कौन सा कलर का बाइक है। चलो बताओ बच्चों, कौन सा कलर का है ये है ग्रीन कलर का बाइक। चलो इसको यहाँ पे लोड करते हैं, और चलो ये रेड कलर का बड़ा सा डंप ट्रक को यहाँ पे ले आते हैं हम लोग, और इसको यहाँ पे लोड करते हैं। ओहो, चलो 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 इस पे रखते हैं। चलो जेसीबी जल्दी से आओ इधर। चलो इसे लोड करो। वाह, इसे लोड कर दिया हम लोग ने। चलो चलो फिर से चलो। चलो गाइज, फिर से हम लोग चलते हैं, ये बाइक को लेके आते। चलो ये बच्चों कौन सा बाइक है, जल्दी बताओ ये कौन सा बाइक है, कौन सा कलर है। ये तो ब्लू कलर का बाइक है। चलो इसे यहाँ पे लोड करते हैं हम लोग, और चलो यहाँ ले आते हैं। चलो इसे भी यहाँ पे हम लोग डंप कर देते हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। चलो गाइस, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो आप लोग। चलो गाइस, अब कौन सा बाइक है ये बताओ, कौन सा कलर का बाइक है ये जल्दी से बताओ आप लोग। ये है स्काई ब्लू। चलो स्काई ब्लू को यहाँ पे हम लोग लोड करते हैं जेसीबी पे, और जेसीबी को अभी यहाँ पे लेके आते हैं हम लोग, और इसे इस रेड कलर का डंप ट्रक पे इसे लोड करते हैं। वाह, इसे भी लोड कर दिया हम लोग ने। हु चलो अब लेके आते हैं अगला बाइक को। ये गाइस बताओ ये कौन सा कलर का बाइक है। ये रेड कलर का स्पोर्ट्स बाइक है। चलो इसे भी यहाँ पे हम लोग लोड कर देंगे जेसीबी पे। अब जेसीबी को लेके आते हैं यहाँ पे। ओ नो, ये तो गिर गया। चलो फिर से लोड करते हैं। वाह गाइस, चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो आप लोग जल्दी से। चलो चलो इसे लोड कर पाते कि ना बताओ, जल्दी बोलो बोलो। चलो इसे लोड करते हैं। इसे भी लोड कर दिया। वाह वाह गाइस, चलो अब नेक्स्ट बाइक को लेके आते हैं हम लोग, जो ये है कौन सा कलर बताओ आप लोग। चलो चलो कौन बताएगा, जल्दी बताओ कौन सा कलर है ये तो है ऑरेंज कलर। बहुत शानदार बाइक है। चलो देखो इसे। चलो इसे अब हम लोग यहाँ पे लेके आएंगे। चलो जल्दी से, और इसे लोड करेंगे ये रेड कलर का डंप ट्रक पे। चलो बताओ लोड कर पाएंगे कि नहीं। चलो जल्दी से जैसे भी लोड करके दिखाओ। इसे लोड कर दिया। वाह, चलो गाइज, फिर से हम लोग के आगे बढ़ते हैं और लेके आते हैं ये इस नेक्स्ट बाइक को। चलो ये कौन सा कलर का बाइक है बताओ जल्दी गाइज। चलो बोलो बोलो ये कौन सा। ये लाइट येलो कलर का बाइक है। चलो इसे भी यहाँ पे हम लोग लोड कर देंगे इस पे, और ये जेसीबी को लेके आते हैं यहाँ पे, और इसे हम लोग ये रेड कलर का डंप ट्रक पर ये शानदार स्पोर्ट्स बाइक को लोड करेंगे। वाह, हम लोग ने लोड कर दिया सारे बाइक्स को। चलो गाइस, जेसीबी को हम लोग बैक करके यहाँ पे लगा देंगे, और ये डंप ट्रक को हम लोग ले जाएंगे यहाँ से। वाह, चलो गाइस, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो आप लोग।